पर्सी द पैरट। नमस्ते बच्चों, मैं पर्सी द पैरट हूँ और आज हम 20 अद्भुत जानवरों को सीखने के लिए एक मजेदार यात्रा पर निकलेंगे। क्या आप तैयार हैं? चलिए आगे के 10 जानवरों के नाम जानेंगे। अब शुरू करते हैं। 11 DOLPHIN डॉल्फिन माने डॉल्फिन। छपाछप। डॉल्फिन बहुत चालाक तैराक होती हैं और पानी में खेलना पसंद करती हैं। 12 OWL आउल माने उल्लू। कौन है वहाँ? उल्लू अपनी गर्दन को पूरी तरह से घुमा सकते हैं और रात में देख सकते हैं। 13 FROG फ्रॉग माने मेंढक। रिबिट रिबिट। मेंढक बहुत दूर कूद सकते हैं और पानी और जमीन दोनों पर रहते हैं। 14 HORSE हॉर्स माने घोड़ा। गैलप करो। घोड़े तेज दौड़ सकते हैं और अक्सर सवारी और खेती में उपयोग किए जाते हैं। 15 RABBIT रैबिट माने खरगोश। कूदो कूदो। खरगोश बिल बनाना पसंद करते हैं और गाजर खाना पसंद करते हैं। 16 BUTTERFLY बटरफ्लाई माने तितली। फड़फड़ाओ। तितलियों के रंगीन पंख होते हैं और ये एक जादुई परिवर्तन से गुजरती हैं जिसे मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। 17 FISH फिश माने मछली। छपाछप। मछलियां पानी में रहती हैं और कई अलग अलग आकार और रंग की होती हैं। 18 TURTLE टर्टल माने कछुआ। धीरे धीरे। कछुओं के पास एक सख्त खोल होता है जो उन्हें सुरक्षा प्रदान करता है और वे धीरे धीरे चलते हैं। 19 SQUIRREL स्क्विरल माने गिलहरी। चिटचिट। गिलहरियां पेड़ों पर चढ़ना पसंद करती हैं और सर्दियों के लिए नट इकट्ठा करती हैं। 20 HEDGEHOG हेजहॉग माने हेजहॉग। स्पाइनी लेकिन प्यारा। हेजहॉग की पीठ पर छोटे छोटे कांटे होते हैं जो उन्हें शिकारियों से बचाते हैं। पर्सी तोतू, आज के जानवरों की यात्रा के लिए बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपने उतना ही मजा किया जितना मैंने किया। याद रखो, हर जानवर की अपनी खासियत होती है। अगले बार तक नई नई चीजें और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो करें।